जापान के बुलेट ट्रेन को आप देखोगे तो उनके इतने लंबे लंबे नोज होते हैं, वहीं पे चाइना या बाकी कंट्रीज के बुलेट ट्रेन के इतने शार्प नोज नहीं होते, जबकि ये ट्रेन तो जापान के बुलेट ट्रेन से भी तेज भागती है। तो आखिर जापानीज अपने बुलेट ट्रेन का नोज इतना शार्प क्यों बनाते हैं? तो दरअसल बात यह है कि जापान के मैक्सिमम ट्रेन टनल से गुजरती है जिसके आसपास लोग रहते हैं, जिससे जब भी ट्रेन इन टनल से गुजरती थी तो काफी लाउड सोनिक बूम जनरेट होता था, जिससे लोगों को परेशानी होती थी। इसलिए जापानीज ने अपने बुलेट ट्रेन को ऐसा नोज दे दिया जो हवा को अच्छी तरह से काट देता है, जिससे लाउड आवाज भी नहीं आती और ट्रेन और फास्ट भी चलता है।